तो गाइस अभी हम जा रहे थे, ये अपना न्यू 4 लाइन जो बन रहा है ताजपुर वाला, उससे ताजपुर जा रहे थे। मतलब हला इधर से आ रहे थे चकलासे से और ताजपुर जा रहे थे। हमको देखने के लिए मिला ये बहुत नीचे है। अगर आप इधर से जाते हैं तो इस पर ध्यान ज़रूर दें। अगर 4 व्हीलर और लेके जाते हैं, अगर रात का टाइम है, कोई छतरी पे बैठा हुआ है। कुछ दिन पहले सुनने में आया यहाँ पे एक्सीडेंट भी हो गया था। इस चीज़ को ध्यान रखें और सेफ्टी से चले, क्योंकि सेफ्टी बहुत ज़रूरी है अपना लाइफ में। गाइस देख सकते हैं बहुत ज़्यादा नीचा है, तो रात के टाइम में इस पे ध्यान नहीं जाता है और घटना हो जाता है। इस चीज़ पर ध्यान दे करके चले आप लोग। मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में।